now same. Again, we are repeating the same examples. Examples of chain rule. कल हमने examples लिए थे, उसी को continue कर रहे हैं. Find dy by dx. Now first example is here. Y is equal to third root of 3x square plus 8x minus 7 raised to the power 5. अब पहले ही function को simplify करना है. So solution is we have y is equal to third root of 3x square plus 8x minus 7 raised to the power 5. Now the same function can also be written as this is 3x square plus 8x minus 7 raised to the power what? 5 by 3. Is it clear? Function को पहले simplify की. Now, we redeem this given function into standard form by putting this complete bracket is equal to u. By putting this complete bracket is equal to u, so that this function y becomes u raised to the power 5 by 3. So y is a function of u and u is a function of what? X. Is it clear? See again. Y is a function of u and u is a function of x. Therefore, by chain rule, dy by dx is equal to dy by du into du by dx. Okay. Therefore, by chain rule, dy by dx is equal to dy by dx is equal to dy by du into du by dx into du by dx. कौन सी simplification part? अब ये हो गया formalistic part. This is the given part. अब ये दोनों derivatives हम निकालेंगे and put these derivatives in equation 1. That is क्या करते हैं हम? दोनों का मल्टीप्लीकेशन करते हैं, दैट गिव्स व्हाट? डी वाई बाय डी एक्स. ठीक है, अब देखो. नाउ डी वाई बाय डी यू इज इक्वल टू डी बाय डी यू ऑफ वाई एंड वाई इन टर्म्स ऑफ यू. वाई इन टर्म्स ऑफ यू इज यू रेज टू दी पावर 5/3. अब इसका डेरिवेटिव क्या होगा? विच इज ऑफ द टाइप वेरिएबल रेज टू द पावर n. पावर हम सामने लिखते हैं और वेरिएबल का एक से पावर काम करते हैं. सो दिस इज 5/3 इनटू u रेज टू द पावर 5/3 माइनस 1. 5/3 माइनस 1, दैट गिव्स व्हाट? 5 - 3, दैट इज 2/3. सो दिस इज u रेज टू द पावर 2/3. उसके बाद यहां u की वैल्यू पुट करते हैं. Therefore, this is equal to 5/3 into u. U is 3x square plus 8x minus 7 raised to the power 2/3. Raised to the power 2/3. That is our dy by du. Then we find du by dx and du by dx is equal to d by dx of u. D by dx of u and u in terms of x is what? 3x square plus 8x. 3x square plus 8x minus 7. Now this function is a combination of two or more functions. So by finding the derivative of this function, first we separate these terms. Now यहां जो भी कॉन्स्टेंट है, कॉन्स्टेंट को हम बाहर निकालते हैं. दिस इज 3 इंटू डी बाई डी एक्स ऑफ एक्स स्क्वायर डी प्लस 8 इंटू डी बाई डी एक्स ऑफ एक्स एंड डी माइनस डी बाई डी एक्स ऑफ कॉन्स्टेंट से. नाउ दे सिंप्लीफाइड, दिस इज 3 इंटू डेरिवेटिव ऑफ एक्स स्क्वायर इज 5/6. Then plus 8 into derivative of x is 1
and variability of constant is 0. And again we simplify, so we get 6x plus what? A. ये हो गया du by dx. अब दोनों डेरिवेटिव्स हम इक्वेशन वन में पुट करते हैं, देयरफॉर इक्वेशन वन बिकम्स पुटिंग दिस वैल्यूज इन इक्वेशन वन. सो इक्वेशन वन बिकम्स dy by dx इज इक्वल टू dy by dx इज इक्वल टू प्रोडक्ट ऑफ दिस टू फंक्शंस. पहले हम लिखेंगे 6x plus 8, उसके बाद दूसरे इसमें लिखेंगे दूसरे ब्रैकेट में दिस इज 5 by 3 इंटू 3x square प्लस 8x माइनस 7 रेस टू दी पावर 2 by 3 ब्रैकेट कम. या फिर से हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं, ये 5 by 3 सामने लिखेंगे हम 5 by 3 इंटू दिस फर्स्ट ब्रैकेट इंटू और सेकेंड ब्रैकेट, वो हो गया सिंप्लीफिकेशन. दोनों का मल्टीप्लीकेशन लिखने का दैट इज व्हाट डी बाय डीएक्स. ठीक है, हाँ देखिए अभी सेकंड एग्जांपल वाई इज इक्वल टू ई रेस टू द पावर लॉग एक्स प्लस सिक्स. वाई इज इक्वल टू ई रेस टू द पावर लॉग एक्स प्लस सिक्स. अब देखो स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है अपना, ई रेस टू द पावर वेरिएबल, बिकॉज वी नो द डेरिविटी ऑफ दिस फंक्शन. So we reduce this given function into this standard form by putting log x plus 6 is equal to some another variable. Is it clear? ये function को standard form में लाना है. So इसका standard form क्या है? E raised to the power variable. Because we know the derivative of e raised to the power variable. So here we put u is equal to log x plus 6. Log x plus 6, so that this function y becomes e raised to the power u. So y is a function of u and u is a function of x. Therefore by changing dy by dx is equal to dy by du into what? Du by dx. Call this an equation 1. ठीक है, अब दोनों डेरिवेटिव्स निकालो. Now dy by du is equal to dy by du is equal to d by du of y and y in terms of u. Y in terms of u is e raised to the power u. And derivative of e raised to the power variable is same as e raised to the power variable. ठीक है, अब यहाँ u की वैल्यू पुट करना है. सभी derivatives in terms of original variable that is in terms of x में लाना है. Therefore this is e raised to the power u is log of x. U is log of x plus 6. Log of x plus 6. ये हो गया dy by du. ठीक है, उसके बाद एंड सेकेंड डेरिवेटिव डी यू बाय डी एक्स इज इक्वल टू डी बाय डी एक्स ऑफ यू एंड यू इन टर्म्स ऑफ एक्स इज गिवन बाय लॉग ऑफ एक्स प्लस सिक्स. यू इन टर्म्स ऑफ एक्स इज लॉग ऑफ एक्स प्लस सिक्स. ठीक है, देयरफॉर दिस इज इक्वल टू डेरिवेटिव ऑफ लॉग एक्स. इसको सेपरेट नहीं किए, डायरेक्ट सॉल्व किए तो भी चलता है. Derivative of first function plus derivative of second function. Now derivative of first function is 1 upon x and derivative of zero is constant is 0. Therefore we get 1 upon x. Dono values equation 1 mein put karo, therefore equation 1 becomes putting these values in equation 1. Therefore equation 1 becomes dy by dx is equal to dy by dx is equal to product of these two factors. So this is 1 upon x. ये पहला factor हो गया. दूसरा factor e raised to the power log of x plus 6. ये हो गया second factor. ठीक है, ये हो गया derivative dy by dx. थोड़ा थोड़ा आ रहा है ख्याल में. ठीक है,
हाँ देखिए अभी थर्ड एग्जाम्पल y इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ x प्लस वन अपॉन x, x प्लस वन अपॉन x। यहां देखो ये फंक्शन को पहले सिंप्लीफाई करेंगे, ये रेडिकल साइन अगर हटाया देन वी रेजिंग द पावर ऑफ दिस कंप्लीट फैक्टर बाय व्हाट 1 बाय 2, इज इट क्लियर। देयरफॉर दिस फंक्शन y बिकम्स x प्लस वन अपॉन x रेज टू द पावर 1 बाय 2। अगेन वी रिड्यूस दिस फंक्शन into standard form by putting this bracket is equal to u, because we know the derivative of u raised to the power, that is variable raised to the power 1 by 2, is it clear? Therefore, put u is equal to x plus 1 upon x, so that this function y becomes u raised to the power 1 by 2. दोनों फंक्शन स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गए। अगर फंक्शन स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं आता तो उसको फिर से हम ये रूट कंटिन्यू करेंगे। अगर घर में अगर ये यू, इफ सपोज दिस यू इज नॉट इन स्टैंडर्ड फॉर्म, देन अगेन वी अप्लाई द सेम प्रोसीजर बाय पुटिंग वी इज इक्वल टू दैट वेरिएबल, इज इट क्लियर। अगेन वी भी स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है तो उसके लिए हम फिर से दूसरा वेरिएबल पुट करेंगे, इज इट क्लियर। दिस प्रोसेस गोज ऑन कंटिन्यू, स्टिल वी गेट ए स्टैंडर्ड फॉर्म। ठीक है, स्टैंडर्ड फॉर्म मींस जिसका डेरिवेटिव पता है दैट फंक्शन वी कॉल इट एज स्टैंडर्ड फॉर्म। ठीक है, अब देखो y इज अ फंक्शन ऑफ u एंड u इज अ फंक्शन ऑफ x, देयरफॉर बाय चेन रूल, देयरफॉर बाय चेन रूल dy by dx is equal to dy by dx is equal to dy by du into du by dx. Now call this an equation 1. dy by dx is equal to dy by du into du by dx. Ye ho gaya equation 1. Then we find these derivatives. So now dy by du is equal to d by du of y. Now y is a function of u, is u raised to the power 1 by 2. And derivative of u raised to the power 1 by 2, which is of the type under root of u. And we know the derivative of under root of variable is 1 upon, kya is ka derivative? 2 times under root of that variable. Derivative of under root of x is 1 upon 2 into under root of x. X is what? Variable. So derivative of this variable, under root of variable is 1 upon 2 into under root of that variable. Ab yahan u ki value karenge. So this is equal to 1 upon 2 into under root of, what is u? U is x plus 1 upon x. U is x plus 1 upon x, therefore dy by du is equal to 1 upon 2 into under root of x plus 1 upon x. Then we find second factor du by dx, so this is equal to d by dx of u, and u in terms of x is x plus 1 upon x. Ab yahan do factors hai, दोनों फैक्टर्स के डेरिवेटिव निकालेंगे। नाउ दिस इज इक्वल टू डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट फैक्टर इज 1 एंड डेरिवेटिव ऑफ सेकंड फैक्टर इज माइनस 1 अपॉन x स्क्वायर। डेरिवेटिव ऑफ x इज 1 एंड डेरिवेटिव ऑफ 1 अपॉन x इज माइनस 1 अपॉन x स्क्वायर। ये हमने फॉर्मूला लिए थे, बराबर है। अब दोनों वैल्यूज इक्वेशन 1 में पुट करेंगे, देयरफॉर इक्वेशन 1 बिकम्स, just put these values in equation 1, therefore equation 1 becomes dy by dx is equal to dono ka product likhne ka, ya fir dekho ye factor denominator mein, ye factor numerator mein, to direct bhi likh sakte hain, this is 1 minus 1 upon x square upon 2 into under root of x plus 1 upon x, x plus 1 upon x. ठीक है,
हाँ देखिए अभी फोर्थ एग्जांपल y इज इक्वल टू फिफ्थ रूट ऑफ a स्क्वायर प्लस x स्क्वायर, हियर a इज कांस्टेंट एंड x इज वेरिएबल। पहले ये फंक्शन को सिंपलीफाई करेंगे, सो y इज इक्वल टू a स्क्वायर प्लस x स्क्वायर रेज टू द पावर 1/5, फिफ्थ रूट मींस रेजिंग द पावर ऑफ दिस ब्रैकेट बाय इट्स रेसिप्रोकल दैट इज 1/5, थर्ड रूट मींस 1/3, फोर्थ रूट मींस 1/4, सेवंथ रूट इज 1/7 एंड सो। ठीक है, सो हियर आल्सो वी पुट u इज इक्वल टू a स्क्वायर प्लस x स्क्वायर, सो दैट इज फंक्शन y बिकम्स u रेज टू द पावर 1/5, u रेज टू द पावर 1/5। अगेन y इज ए फंक्शन ऑफ x and u is a function of u, sorry, u is, y is a function of u and u is a function of x, therefore it is a chain of two variables or two functions u and x, therefore we apply chain rule. So by chain rule dy by dx is equal to dy by du into du by dx, call this an equation 1. अब दोनों डेरिवेटिव निकालना है, नाउ dy by du, dy by du is equal to dy by du of y, and y in terms of u is u raised to the power 1/5. अब इसका डेरिवेटिव which is of the type variable raised to the power n, so its derivative is 1/5 into u raised to the power 1/5 minus 1, kita hoga minus 4/5. ye calculations side mein kar lene ke 1/5 minus 1 kita hoga 1 minus 5 that is minus 4/5. ab yahan u ki value put karenge, therefore this is equal to, again since the power of this factor is negative, therefore transfer this factor to denominator. Generally here power negative nahi rakhte, agar negative power hai to usko kya karte hain, denominator mein likhte hain, therefore this is 1 upon 5 into a square plus x square raised to the power 4/5 raised to the power 4/5, ये हो गया dy by du. Similarly, we find du by dx. So this is equal to d by dx of u, and u in terms of x is what, a square plus x square. Now this is equal to derivative of a square. A is constant, therefore its square is also constant. So derivative of constant is 0 plus derivative of x square is what, y 6, and therefore this is equal to y 6. Yeh ho gaya du by dx. Dono values equation 1 mein put karo, therefore equation 1 becomes, just put these values in equation 1. Therefore, equation 1 becomes dy by dx is equal to dy by dx is equal to, अब देखो पहला फैक्टर जो निकाले वो डिनोमिनेटर में है, सेकंड फैक्टर में देखो du by dx क्या है, न्यूमरेटर में है, तो हम उसको अगर कंबाइन किए तो ये फैक्टर हम न्यूमरेटर में लिखेंगे y6 अपॉन डिनोमिनेटर में क्या आएगा 5 इंटू ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर रेज टू द पावर 4/5। ठीक है, आगे ख्याल में आ रहे हैं थोड़े थोड़े, यहां देखो सिर्फ 20% ही ख्याल में आएगा, पूरा नहीं आएगा, 100% किसी के भी ख्याल में नहीं आता, 80% तक लाना है अपने को। 80% तक कब आएगा, जब तक हम घर में उसको सॉल्व नहीं करेंगे, पहले आपको कॉपी में लिखना है सब एग्जांपल्स, कॉपी में लिखने के बाद आपको ये सब एग्जांपल्स एक बार दो बार तीन बार चार बार अच्छे से सॉल्व करना है, उसको अच्छे से
रीड करना है, ठीक है। हाँ देखिए अभी फोर्थ एग्जाम्पल, y इज इक्वल टू e रेज टू द पावर 5x स्क्वायर माइनस 2x प्लस 4। ये कंप्लीट फैक्टर e के पावर में है, e रेज टू द पावर 5x स्क्वायर माइनस 2x प्लस 4। अब देखो e का स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है, e रेज टू द पावर वेरिएबल, e रेज टू द पावर वेरिएबल। सो हियर वी रिड्यूस दिस फंक्शन इनटू द स्टैंडर्ड फॉर्म by putting this complete power by some another variable that is u. So here we put u is equal to x 5x square 5x square minus 2x plus 4, so that this function y becomes e raised to the power u. So again here y is a function of u and u is a function of x, therefore here we apply chain rule. Therefore by chain rule dy by dx is equal to dy by du into du by dx, call this an equation 1. यहां देखिए सभी फंक्शंस अलग अलग है, डिफरेंट है, लेकिन प्रोसीजर एक ही है। इज इट क्लियर? यहां प्रोसीजर आपको ख्याल में रखना है, कोई भी एग्जांपल आता है ये प्रोसीजर में फिट करने का, उसको सॉल्व करना। इज इट क्लियर? अब देखो यहां फर्स्ट डेरिवेटिव नाउ dy बाय du is equal to d by du of y, and y in terms of u, y in terms of u is e raised to the power u, and derivative of e raised to the power u is same as e raised to the power u. यहाँ सबसे आखिर में u की value put करने की, so this is e raised to the power 5x square minus 2x plus what 4. 5x square minus 2x plus 4, ये हो गया dy by du. Similarly, we find du by dx and du by dx is equal to d by dx of u, and here u is d by dx of u, and here u is 5x square minus 2x plus what 4. 5x square minus 2x plus 4. Now this is equal to 5 is constant into derivative of x square is twice x. Then minus 2 is constant into derivative of x is 1 and derivative of constant is 2. अब इसको फिर से सिंपलीफाई करो. This is 10x minus 2. दोनों वैल्यूज इक्वेशन वन में फुट करना है, therefore equation one becomes, just put these values in equation one. So equation one becomes dy by dx is equal to dy by dx is equal to 10x minus 2, दोनों का combination लिखना है, into e raised to the power 5x square minus 2x plus 4. 5x square minus 2x plus 4, ये हो गया कंप्लीट डेरिवेटिव, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल, y is equal to e raised to the power 1 plus log x. अगेन हियर दिस इज एक्चुअली एक्सपोनेंशियल फॉर्म, वी रीडिंग दिस एक्सपोनेंशियल फॉर्म एक्सपोनेंशियल फंक्शन इनटू स्टैंडर्ड फॉर्म बाय पुटिंग the power of e by u. So u is equal to 1 plus log x. ठीक है, बाद में फंक्शन क्या होगा, therefore y function y becomes e raised to the power u. अब यहां y is a function of u and u is a function of x, so it is a chain of two variables or two functions. Therefore
we apply chain rule. So by chain rule, dy by dx is equal to dy by du into du by dx. Call this as equation 1. Now then, dy by du is equal to d by du of, पहला फैक्टर निकालेंगे हम, dy by du is equal to d by du of y. And y in terms of u is e raised to the power u. And derivative of e raised to the power u is same as e raised to the power u. बाद में यहाँ u की वैल्यू पुट करेंगे, so this is u e raised to the power 1 plus log x. ये हो गया पहला फैक्टर. Then we find second factor du by dx. Now du by dx is equal to d by dx of u. Here u is 1 plus log x. अब दो फैक्टर्स हैं यहाँ, दोनों के डेरिवेटिव्स निकालने के. डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट फंक्शन इज जीरो एंड डेरिवेटिव ऑफ सेकंड फंक्शन, लॉग एक्स का डेरिवेटिव क्या है, 1 अपॉन एक्स. सो जीरो प्लस 1 अपॉन एक्स इज व्हाट, 1 अपॉन एक्स. अब दोनों वैल्यूज इक्वेशन 1 में पुट करना है. पहले लिखेंगे हम 1 अपॉन एक्स इंटू सेकेंड फैक्टर इज ई रेज टू द पावर 1 प्लस लॉग एक्स. ये हो गया कंप्लीट डेरिवेटिव. दोनों फैक्टर्स लिखने के बाद उसको सिंप्लीफाई नहीं करना, बहुत बार ऐसे होता है सिंप्लीफाई होता है वो फंक्शन, हमारे को सिर्फ डीवाई बाय डीएक्स निकालना है, नॉट द सिंप्लीफिकेशन. इज इट क्लियर? हाँ. देखिए अभी नेक्स्ट एग्जांपल, दैट इज 6. नेक्स्ट एग्जांपल, y इज इक्वल टू 5 रेज टू द पावर x प्लस log x, व्हिच इज ऑफ द टाइप 5 raised to the power or constant raised to the power variable. And we know the derivative of constant raised to the power variable is what? Constant raised to the power variable into log of that constant. Is it clear? So we retrieve this function into the standard form by putting power of this constant by u. Therefore u is equal to x plus log x. So that this function y becomes 5 raised to the power u. So again y is a function of u and u is a function of x. Therefore by chain rule dy by dx is equal to dy by du into du by dx. यहाँ तक आगे ख्याल में, ये है formality part, ये है given part. Generally अगर 3 mark के लिए problem आता है तो given part के लिए 1 mark, फॉर्मेलिटी पार्ट के लिए 1 मार्क और रिजल्ट के लिए. अगर मान लो गिवन पार्ट के ऊपर मार्क नहीं है तो ये जो दो डेरिवेटिव्स निकालते हैं हम dy by du और du by dx, उसके लिए 1 मार्क रहता है. ठीक है, वो मार्किंग के ऊपर डिपेंड है. इज इट क्लियर? उसके बाद यहां देखो, फर्स्ट वी फाइंड फर्स्ट डेरिवेटिव dy by du. सो dy by du इज इक्वल टू d by du ऑफ y एंड हियर y इज 5 raised to the power u and derivative of 5 raised to the power u is 5 raised to the power u into log of constant is 5. यहाँ u की वैल्यू पुट करना है, therefore this is 5 raised to the power x plus log x into log of 5, into log of 5. यहाँ x plus log x ये 5 के पावर में है और ये log 5 5 के ही लाइन में है. इज इट क्लियर? ये हो गया पहला फैक्टर. देन वी फाइंड सेकंड फैक्टर du by dx. सो दिस इज d by dx ऑफ u एंड हियर u इज x plus log x. दो फैक्टर्स है, दोनों फैक्टर्स के डेरिवेटिव निकालने के, डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट फैक्टर इज 1 एंड डेरिवेटिव ऑफ सेकंड फैक्टर इज 1 अपॉन एक्स. बराबर है? इसको सिंप्लीफाई किए तो भी चलता है, नहीं किए तो भी चलता है. इसको अगर सिंप्लीफाई किए तो ये क्या आएगा, एक्स प्लस 1 अपॉन एक्स. दोनों वैल्यूज इक्वेशन 1 में पुट करना है, देयरफॉर इक्वेशन 1 बिकम्स x plus 1 upon x into 5 raised to the power 5 raised to the power x plus log x into what?
log of 5 into log of 5, ये हो गया कंप्लीट आंसर। ठीक है, अभी देखिए ये 7, 8 और 9 एग्जांपल्स, ये तीनों एग्जांपल्स आपने घर में सॉल्व करना है। इस तरह के एग्जांपल्स हमने लिए हैं। पहला एग्जांपल देखो, y इज इक्वल टू a रेस टू द पावर 3x² + 2x + 5। ठीक है, दूसरा एग्जांपल देखो, y इज इक्वल टू इन ब्रैकेट 6x³ - 3x² - 9x⁻¹। लिए है हमने इस तरह के एग्जांपल्स। उसके बाद नेक्स्ट एग्जांपल देखो, y इज इक्वल टू फिफ्थ रूट ऑफ 3x² + 8x + 5 रेस टू द पावर 4। ठीक है, ये तीन एग्जांपल्स आपने घर में सॉल्व करना। ठीक है, इतने भी अगर एग्जांपल सॉल्व किए आपने तो ये जो टॉपिक है अपना ये ख्याल में आ जाएगा। हमने कुछ भी नहीं किए तो कुछ भी ख्याल में नहीं आएगा। ये ख्याल में जब तक हम खुद सॉल्व नहीं करते तब तक मैथमेटिक्स नहीं आता या कोई भी सब्जेक्ट नहीं आता। ये तीन एग्जांपल्स भी सॉल्व किए ये टॉपिक के तो ये टॉपिक आपको ख्याल में आ जाएगा। ठीक है, अब उसके बाद 10th एग्जांपल देखो, y इज इक्वल टू log ऑफ log x रेस टू द पावर 2। log ऑफ log x रेस टू द पावर 2। अब देखो, फर्स्ट वी पुट दिस कंप्लीट ब्रैकेट इज इक्वल टू यू सो दैट दिस फंक्शन y बिकम्स u रेस टू द पावर 2। यानी y क्या हो गया, स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गया। बाद में u देखो, u स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, u इज log ऑफ log x। सो अगेन वी रिड्यूस दिस u इनटू स्टैंडर्ड फॉर्म बाय पुटिंग दिस कंप्लीट फैक्टर log ऑफ log x बाय सम अनदर वेरिएबल दैट इज v, सो दैट दिस फंक्शन u बिकम्स log ऑफ v। यानी log ऑफ v का डेरिवेटिव निकाल सकते हैं। ठीक है, उसके बाद देखो this function v, again this function v is not in the standard form, function v क्या है, log of log x, so in that case again we put log x is equal to some another variable that is w, so that this function v becomes log of w, that is sub variables here, sub functions हम क्या कर रहे हैं, standard form में ला रहे हैं, so here first we put u is equal to फर्स्ट वी पुट u इज इक्वल टू log ऑफ log x, सो दैट इज फंक्शन y बिकम्स u रेस टू द पावर 2। ये हो गया स्टैंडर्ड फॉर्म। बाद में ये फंक्शन u स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, अगेन वी पुट log x बाय सम अनदर वेरिएबल, सो अगेन पुट v is equal to log of log x, so that this function u becomes log of v, therefore this function u becomes log of v। अब देखो ये function u standard form में आ गया, इसका derivative निकाल सकते हैं, लेकिन function u देखो, u again standard form में नहीं है, log x है, इसका फॉर्मूला पता नहीं अपने को, डेरिवेटिव कैसे निकालना ये पता नहीं है। अगेन हियर वी अप्लाई चेन रूल, अगेन वी पुट log x इज इक्वल टू सम अनदर वेरिएबल दैट इज w, अगेन वी पुट w इज इक्वल टू log x, सो दैट दिस फंक्शन v बिकम्स log ऑफ w। अब देखो सभी फंक्शन स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गए। हम y से स्टार्ट करेंगे, y इज ए फंक्शन ऑफ v, सॉरी u, y इज ए फंक्शन ऑफ u, u इज ए फंक्शन ऑफ v, v इज ए फंक्शन ऑफ w एंड w इज ए फंक्शन ऑफ व्हाट, x, इज इट क्लियर। y इज ए फंक्शन ऑफ u, u is a function of v, v is a function of w and w is a function of x, so y is a chain of
फोर वेरिएबल्स और फोर फंक्शंस। तो यहां चेन रूल क्या होगा, dy by dx is equal to dy by du into du by dv into dv by dw into dw by dx। आगे ख्याल में, ठीक है। Therefore, by chain rule, by chain rule, dy by dx is equal to dy by dv into du by dv into dv by dw into dw by dx। कॉल दिस एन इक्वेशन वन। अब सभी के डेरिवेटिव्स निकालना आपने को सेपरेट, सभी के डेरिवेटिव्स निकालने के बाद फिर इक्वेशन वन में वैल्यूज पुट करना है, उसको सिंप्लीफाई नहीं करना है। दैट इज आवर आंसर, दैट इज डिवाइड बाय डीएक्स। सो सी हियर नाउ, डिवाइड बाय डीयू, डिवाइड बाय डीयू इज इक्वल टू वाई इन टर्म्स ऑफ यू इज डी बाय डीयू ऑफ वाई and y in terms of u is log of u and derivative of log u is 1 upon u, derivative of log u is 1 upon u। अब u की value put करना, u is 1 upon log x, ठीक है। ये हो गया पहला factor dy by du, बाद में निकालेंगे सेकंड फैक्टर du by dv। अब यहां देखो, जो पहला फैक्टर निकाले हमने, पहला फैक्टर थोड़ा रॉन्ग हो गया। पहला फैक्टर क्या है, y इज ए फंक्शन ऑफ u, d by du ऑफ y इज ए फंक्शन ऑफ u इज गिवन बाय u रेज टू द पावर 2, u रेज टू द पावर 2। यहां क्या लिखे थे हमने, log ऑफ u लिखे थे, log ऑफ u नहीं चाहिए, u रेज टू द पावर 2 चाहिए। Now derivative of u raised to the power 2 is 2 into u। अब यहाँ u की वैल्यू पुट करेंगे, this is 2 times u is log of log x, ठीक है। ये हो गया करेक्ट फैक्टर, dy by du is equal to 2 times log of log x। उसके बाद सेकेंड फैक्टर सिमिलर, डीयू बाय डीवी इज इक्वल टू डी बाय डीवी ऑफ यू एंड यू इज लॉग ऑफ वी एंड डेरिवेटिव ऑफ लॉग वी इज वन अपॉन वी, बराबर है। डेरिवेटिव ऑफ लॉग वी इज वन अपॉन वी, अब वी क्या है, log of log x, so this is equal to 1 upon log of log x। ये हो गया सेकंड फैक्टर। देन वी फाइंड थर्ड फैक्टर dv by dw, so this is equal to d by dw of v, again v is log of, क्या है, log of हाँ देखिए v क्या है, v in terms of w is log of w and derivative of log w with respect to w is 1 upon w। अब यहां w की वैल्यू पुट करना है, दिस इज 1 upon log of x, ये थोड़ा लेंथी एग्जांपल है, ठीक है। ये हो गया 1 upon log x, ये हो गया du by dv by dw। Then last factor is and dw by dx, dw by dx is equal to d by dx of w and w in terms of x is log of x, w in terms of x is log of x। यहां इसका डेरिवेटिव क्या आएगा, डेरिवेटिव ऑफ log x इज 1 अपॉन x,
ठीक है। अब ये सभी वैल्यूज इक्वेशन वन में पुट करना है, सभी वैल्यूज इक्वेशन वन में पुट करना है, देयरफॉर इक्वेशन वन बिकम्स, देयरफॉर इक्वेशन वन बिकम्स क्या होगा, इक्वेशन वन डिवाइड बाय डीएक्स इज इक्वल टू, अब कौन सा फैक्टर न्यूमरेटर में है, जो फैक्टर न्यूमरेटर में वो न्यूमरेटर में लिखेंगे, जो फैक्टर डिनोमिनेटर में वो डिनोमिनेटर में लिखेंगे, न्यूमरेटर में टू इंटू log of log of log x, अब डिनोमिनेटर में फैक्टर देखो, पहले हम x लिखेंगे, x इंटू log x इंटू व्हाट, log of log x, दिस इज log x इन log of log x, ये हो गया कंप्लीट आंसर, ठीक है। आगे ख्याल में, अब इस तरह से आपको ये एग्जांपल्स अपने घर में सॉल्व करना है, एक बार दो बार तीन बार रिपीट करो इसको, ठीक है। कल हम इसके बाद का नेक्स्ट टॉपिक जो है वो स्टार्ट करेंगे।